बीते कल जहां हिमाचल प्रदेश में मंत्रिमंडल की बैठक हुई, उसी बैठक में अब बड़े निर्णय भी सामने आ रहे हैं। सिलसिलेवार तरीके से हम आपको बताएंगे किस तरह से लगातार सुखू सरकार की मंत्रिमंडल की बैठक में जो बड़े निर्णय हुए हैं। सबसे पहले तो जो लगातार हिमाचल प्रदेश में युवा बेरोजगार है, उन सभी के लिए नौकरियों का पिटारा खुला है। बीते कल से ही लगातार सुर्खियों में ये सभी पद थे कि आखिर किन किन पदों पर भर्ती होनी है। दरअसल आपको बता दें कि 7 पटवारी के पदों पर अब भर्ती की जाएगी। तो वहीं अब ये भी जानकारी सामने आई है कि इसके अलावा हिमाचल प्रदेश में 60 जूनियर असिस्टेंट के पदों पर भी नियुक्ति होगी, जो कि फार्मा कॉलेजेस में रखे जाएंगे। ये अपने आप में ही काफी ज्यादा बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। बड़ा निर्णय इसलिए भी है क्योंकि 60 असिस्टेंट प्रोफेसर को नियुक्त किया जाएगा, चाहे वो फार्मा कॉलेज हो उनमें। अब ऐसे में 7 पटवारी को भी नियुक्त किया जा रहा है। सिलसिलेवार तरीके से हम आपको बता रहे हैं कि जो लगातार सरकारी पदों की जो लगातार बारिश हिमाचल में इस वक्त हुई है, लोग काफी ज्यादा उत्साहित है। ऐसे में आपको यह भी बता दें कि शिक्षा विभाग में खेल छात्रावासों के लिए 16 शिक्षकों की भी नियुक्ति की जाएगी। तो लगातार जो भी रिक्त पद थे उन्हें भरा जा रहा है। ये बहुत बड़ी जानकारी है। एक बार हम आपको फिर से बता दें कि इंजीनियरिंग और फार्मा कॉलेजेस में 60 असिस्टेंट प्रोफेसर्स की नियुक्ति की जाएगी। 7 पदों को पटवारी के तहत भरा जाएगा। अब ऐसे में जो लोग लगातार लंबे समय से नौकरी की तलाश कर रहे थे, उन सभी के लिए हिमाचल में ये बहुत बड़ी खबर है।